हेलो दोस्तों, हमारे YouTube चैनल घर का वैद में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ वायरल इन्फेक्शन का घरेलू इलाज। दोस्तों, आजकल बारिश के इस मौसम में वायरल इन्फेक्शन का प्रकोप बहुत ज्यादा फैला हुआ है। इसमें क्या होता है, खांसी हो जाती है, एकदम से गला रुक जाता है, जुकाम, खांसी और हल्का बुखार रहता है। तो दोस्तों, ये आजकल बहुत ही ज्यादा फैला हुआ है। बच्चों में भी इसका प्रकोप काफी ज्यादा फैला हुआ है। ये क्यों होता है? जैसे हम एक काम कर रहे हैं और पसीने में एकदम से पानी पी लेते हैं, तो इस तरह से एकदम से गला रुक जाता है और खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है और जुकाम खांसी के साथ हल्का बुखार भी हो जाता है। तो दोस्तों, इससे छुटकारा पाने के लिए एक घरेलू नुस्खा है, उसका यूज करके हम घर पर ही 2-3 दिनों में इससे बड़ी आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए हमें क्या चाहिए? लहसुन की इस तरह से हम लहसुन की गांठ लेकर उसमें से ये 1 या 2 कली इस तरह से अलग कर लेंगे। और हमें क्या करना है, इसको छील लेना है। तो दोस्तों, हमने लहसुन को ये छील लिया है इस तरह से, और हम अब इसे भून लेंगे। भूनने का तरीका, आप इस तरह से इन्हें चाकू के अंदर टांग लीजिए। और आप इस तरह से मीडियम लो फ्लेम पर आप लहसुन को इस तरह से भून लीजिए। जब ये अच्छे तरीके से भुन जाए तो आप इसे शहद के साथ मिलाकर ले तो बहुत ज्यादा अच्छा होगा, आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा और बहुत ही जल्दी आराम होगा इस तरह के वायरल इन्फेक्शन में। नहीं तो आप इसे गुनगुने पानी के साथ भी ले सकते हैं, उसमें भी 2-3 दिन तक ये ऐसा करने से, रात को सोने से पहले ये ले लीजिए, तो आपको जो है इस तरह का खांसी, जुकाम, गले में दिक्कत, इस तरह के इन्फेक्शन से छुटकारा मिलेगा। बच्चों को भी इसकी 1 कली दे दीजिए, बड़े इसकी 2 कली भुने हुए लहसुन की आप ले लें। इसे शहद में मिला कर लें तो वो और भी ज्यादा अच्छा है। दोस्तों, इसे कई तरह के वायरल इन्फेक्शन, जिसके गले में दिक्कत है, सर्दी जुकाम जो है, कई तरह की प्रॉब्लम जो है दूर हो जाती है। और दोस्तों, जो बच्चे माँ का दूध पीते हैं, उन्हें यदि इस तरह की प्रॉब्लम हो जाए, जुकाम जैसे सांस में दिक्कत है, तो उन्हें भी लहसुन को इस तरह से भूनकर इसकी 1 कली माँ के दूध में, 1 चम्मच माँ का दूध निकालकर उसके दूध में इसे दे दें। जुकाम और खांसी में तुरंत आराम होगा। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की छोटी सी जानकारी, छोटा सा घरेलू नुस्खा। अगर आपको मेरा ये नुस्खा अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं और मुझे पहली बार सुन रहे हैं तो मेरे चैनल घर का वैद को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, अभी ये गर्म है, ठंडा होने के बाद मैं इसे इस तरह से निकाल लूंगी। ये भून चुके हैं इस तरह से। उसे ठंडा होने के बाद आप इसे ले सकते हैं, बच्चों को भी दे सकते हैं, और इस तरह के वायरल इन्फेक्शन से अपने घर पर ही आप बड़ी आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, इस तरह के वायरल इन्फेक्शन में तुलसी भी बहुत ज्यादा कारगर है। आप तुलसी की चाय दिन में 2 या 3 बार बनाकर तुलसी की चाय पी लें, इससे भी इस तरह के वायरल इन्फेक्शन में आराम मिलता है। या फिर आपको ज्यादा बुखार की दिक्कत है तो आप गिलोय काढ़ा भी बनाकर पी सकते हैं, लेकिन गिलोय काढ़ा आप 1 ही बार पिए, क्योंकि गर्मी का मौसम है और ये चीजें जो हैं, जो गिलोय है वो काफी ज्यादा गर्म होती है। लेकिन आप उसे ठंडा करके पी सकते हैं अगर आपको बुखार की ज्यादा प्रॉब्लम है तो दोस्तों,
ये थी मेरी आज की छोटी सी जानकारी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं, मुझे पहली बार सुन रहे हैं, तो मेरे चैनल घर का वैद को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, स्टे हेल्दी एंड बी हैप्पी।